अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम मौजूद हैं दरबार साबिर पाक में, और जैसी खबरें आ रही हैं पंजाब और जम्मू कश्मीर की सरजमी से कि वहाँ पर बाढ़ के हालात हैं। हम मौला की बारगाह में हाजिर हैं और तमाम अहले जम्मू कश्मीर और पंजाब की सरजमी पर रहने वाले हुजूर साबिर पाक के ग़ुलामों के लिए सरकार की बारगाह में दुआ गो है कि वहाँ जैसे हालात हैं, बाढ़ के हालात बने हुए हैं, सरकार की बारगाह में दुआ है कि उससे साबिर पाक की बरकत से वहाँ पर तमाम परेशानियों से मौला निजात अता फरमाए और अपने चाहने वालों को खैर सलामती के साथ अपने उसके पाक की हाजिर नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।